Student, last week complete 5.2. Now here we discuss about derivative of implicit function. First understand this, which function is said to be implicit function. A function of x and y can be easily written into form of x or in a y form. That is, we formulate x or y easily, then this function is said to be implicit function. Like as x y plus x plus y is equal to 0, then formulate this function into y form or into x form. Formulate x for this here, x take common from this, x into 1 plus y. Now y take this side, so minus y, so x is equal to minus y upon 1 plus y. So this type of function is said to be implicit function. And how to get derivative of implicit function? In implicit function, we get derivative of each term with respect to x, then formulate dy dx. Remember this, clear? Here we solve some question of exercise 5.3. Number 1, find the dy dx for given implicit function 2x plus 3y is equal to sin x. This is implicit function. First differentiate with respect to x. We get a derivative of x is 1 plus 3 into derivative of y is a dy dx is equal to derivative of sine is a cos x. We know. Therefore, 2 take this side, divide by 3, we get dy dx is equal to cos x minus 2 upon a 3. Clear this? So this is derivative of a given function. So think how to get the dy dx or derivative of a given implicit function. Similarly, in second, 2x plus 3y is equal to sine y. Differentiate with respect to x. The derivative of x is 1 plus 3 into derivative of y is a dy dx into sine. Derivative of sine is a cos y into derivative of y is a dy dx. Clear? In this type of function sine y, first we get derivative of sine is a cos into derivative of y dy dx. Now formulate dy dx. First we get all terms with dy dx at one side. So 3 dy dx minus cos y into dy dx is equal to 2 take this side, so minus 2. Now dy dx take common. So here we get 3 minus cos y is equal to minus 2. Therefore, formulate dy dx. Dy dx is equal to 3 minus cos y. Take this side. So minus 2 upon 3 minus cos y. Or minus take common, we get 2 upon cos y minus a 3. So this is dy dx. Clear this? Similarly, in the third, ax plus by square is equal to cos y. First get derivative of each term with respect to x and the formulate dy dx. In equation number 4, also same, x into y plus y square is equal to tan x plus y. Here get derivative of each term with respect to x. Here we apply multiplicative rule.
एक्स इंटू डेरिवेटिव ऑफ वाई प्लस वाई इंटू डेरिवेटिव ऑफ एक्स प्लस यह डेरिवेटिव ऑफ वाई एक्स है पावर फंक्शन, सो 2 × y^2 2 − 1 इंटू डी वाई डी एक्स एंड वी नो द डेरिवेटिव ऑफ 10x सेक्स एक्स डेरिवेटिव ऑफ वाई जा डी वाई डी एक्स टेक ऑल टर्म्स विथ डी वाई डी एक्स एट वन साइड एंड फॉर्मुलेट डी वाई डी एक्स. सिमिलर इन क्वेश्चन नंबर 5 एक्स स्क्वायर प्लस एक्स इंटू वाई प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 100. क्लियर. इन क्वेश्चन नंबर 6 ऑल्सो सेम x^3 प्लस एक्स स्क्वायर वाई प्लस एक्स वाई स्क्वायर प्लस y^3 इज इक्वल टू 81. जस्ट ट्राई टू सॉल्व ऑल क्वेश्चन योर सेल्फ. नाउ क्वेश्चन नंबर 7 sin स्क्वायर वाई प्लस कॉस एक्स वाई इज इक्वल टू के. वी नो दैट हाउ टू गेट डायरेक्टिव ऑफ इस टर्म विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. डायरेक्टिव ऑफ sin स्क्वायर इज अ 2 sin y इंटू डायरेक्टिव ऑफ साइन इज अ कॉस वाई इंटू डायरेक्टिव ऑफ वाई इज अ डी वाई डी एक्स. हियर वी अप्लाई कॉम्पोजिट लॉ. फर्स्ट डायरेक्टिव ऑफ आउटर मोस्ट पावर फंक्शन 2 sin y इंटू डायरेक्टिव ऑफ इनर फर्स्ट फंक्शन डायरेक्टिव ऑफ साइन इज अ कॉस वाई इंटू डायरेक्टिव ऑफ अ लास्ट इनर फंक्शन डी वाई डी एक्स डायरेक्टिव ऑफ अ वाई. क्लियर. सिमिलरली दिस इज ऑल्सो कॉम्पोजिट लॉ. हियर वी अप्लाई डायरेक्टिव ऑफ कॉस इज अ माइनस साइन एक्स इंटू वाई इंटू डायरेक्टिव ऑफ एक्स इंटू वाई इज अ एक्स इंटू डायरेक्टिव ऑफ वाई डी वाई डी एक्स प्लस वाई इंटू डायरेक्टिव ऑफ एक्स इज अ 1 इज इक्वल टू डायरेक्टिव ऑफ कॉन्स्टेंट टर्म इज अ 0. क्लियर. नाउ सिंप्लीफाई दिस. सो 2 cos y और साइन वाई कॉस वाई डी वाई डी एक्स माइनस साइन एक्स इंटू वाई इंटू एक्स डी वाई डी एक्स एक्स राइट फर्स्ट डी वाई डी एक्स माइनस साइन एक्स वाई इंटू वाई वाई राइट फर्स्ट साइन एक्स इंटू वाई इज इक्वल टू 0. Now from these two terms dy dx take common. So dy dx into bracket 2 sin y cos y minus x sin xy is equal to y sin x into y. Therefore dy dx is equal to 2 sin y cos y minus x sin x y. Take this side, so we get y into sin x y upon 2 sin y cos y minus x sin x into y. This term also we change into reducing form 2 sin y cos y is equal to sin 2 y. We know that. Clear. Now next question number 8. Sin square x plus cos square y is equal to 1. Sin square x plus cos square y is equal to 1. Find the dy dx. Here differentiate with respect to x. We get derivative of this is a 2 sin x into derivative of sin is a cos x plus derivative of cos square y is a 2 cos y into derivative of cos is a minus sin y into dy dx is equal to derivative of constant term is a 0. Clear. So
टू साइन एक्स कॉस एक्स इज इक्वल टू साइन टू एक्स माइनस टेक आउट साइड टू साइन वाई कॉस वाई इज इक्वल टू साइन टू वाई क्लियर दिस इन टू डी वाई डी एक्स इन अ रिड्यूसिंग फॉर्म वी चेंज नॉट इम्पॉर्टेंट चेंज इन टू रिड्यूसिंग फॉर्म और राइट अ सेम नाउ माइनस टू साइन वाई डी वाई डी एक्स टेक दिस साइड सो वी गेट अ साइन टू वाई डी एक्स इज इक्वल टू दिस बिकम पॉजिटिव ऑलवेज वी राइट अ दिस साइड साइन टू एक्स दैट मीन्स साइन टू एक्स टेक दिस साइड एंड रिमूव दिस माइनस साइन फ्रॉम बोथ साइड और साइन टू वाई डी एक्स टेक दिस साइड दैट इज वी राइट फर्स्ट एंड इक्वल टू साइन टू एक्स नाउ फॉर्मुलेट डीवाई डी एक्स सो डीवाई डी एक्स इज इक्वल टू साइन टू एक्स अपॉन साइन टू वाई क्लियर दिस नाउ क्वेश्चन नंबर 9 फाइंड द डीवाई डी एक्स फॉर वाई इज इक्वल टू साइन इनवर्स टू एक्स अपॉन वन प्लस एक्स वे थिंक हाउ टू गेट डायरेक्टिव ऑफ इनवर्स ट्रिगो फंक्शन इन दिस टाइप ऑफ अ फंक्शन हियर वी फाउंड दिस फॉर्म टू टेन थीटा अपॉन वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा सो दिस बिकम्स टेन टू थीटा क्लियर सो हियर फर्स्ट एज्यूम दैट एक्स इज इक्वल टू टेन थीटा सो लेट एक्स इज इक्वल टू टेन थीटा क्लियर देयर फॉर वाई इज इक्वल टू दिस बिकम साइन इनवर्स टू टेन थीटा अपॉन वन प्लस टेन स्क्वेयर थीटा सो इज इक्वल टू साइन इनवर्स टू टेन थीटा अपॉन वन प्लस टेन स्क्वेयर थीटा इज इक्वल टू साइन टू थीटा यू नो एंड साइन इनवर्स साइन टू थीटा इज इक्वल टू वी गेट अ टू थीटा नाउ थीटा चेंज इन टू एक्स फॉर्म टेन इनवर्स एक्स सो दिस इज अ वाई नाउ डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू एक्स सो डीवाई डी एक्स इज इक्वल टू टू डायरेक्ट ऑफ टेन इनवर्स एक्स इज इक्वल टू वन अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर दैट इज वी गेट टू अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर क्लियर दिस सो डीवाई डी एक्स इज इक्वल टू टू अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर सिमिलरली इन क्वेश्चन नंबर टेन y इज इक्वल टू टेन इनवर्स थ्री एक्स माइनस एक्स रेज टू थ्री अपॉन वन माइनस थ्री एक्स स्क्वेयर कंडीशन गिवन माइनस वन अपॉन रूट थ्री लेस देन एक्स लेस देन वन अपॉन रूट थ्री इन दिस केस ऑल्सो एक्स इज इक्वल टू टेन थीटा सो थ्री टेन थीटा माइनस टेन क्यूब थीटा अपॉन वन माइनस थ्री टेन स्क्वायर थीटा बिकम्स टेन थ्री थीटा सो एज्यूम दैट एक्स इज इक्वल टू टेन थीटा क्लियर सो वाई इज इक्वल टू बिकम टेन इनवर्स थ्री टेन थीटा माइनस टेन क्यूब थीटा अपॉन वन माइनस थ्री टेन स्क्वेयर थीटा सो इज इक्वल टू टेन इनवर्स दिस बिकम टेन थ्री थीटा सो इज इक्वल टू यह कंडीशन गिवन एक्स लाइज बिटवीन माइनस वन अपॉन रूट थ्री टू वन अपॉन रूट थ्री सो थ्री थीटा लाइज बिटवीन माइनस पाई बाय टू टू पाई बाय टू सो टेन इनवर्स टेन थ्री थीटा बिकम्स थ्री थीटा राइट ओनली कंडीशन माइनस वन अपॉन रूट थ्री लेस देन एक्स लेस देन वन अपॉन रूट थ्री क्लियर सो हियर थ्री थीटा चेंज इन टू एक्स फॉर्म टेन इनवर्स एक्स देयरफॉर डीवाई डी एक्स इज इक्वल टू थ्री डायरेक्ट ऑफ टेन इनवर्स एक्स इज इक्वल टू वन अपॉन वन प्लस एक्स दैट इज थ्री अपॉन वन प्लस एक्स क्लियर अप्लाइंग सेम be able to solve question number 11 12 13 14 15 so easy question just try to solve this all question yourself
ओके।